मज़ा नहीं आता पिया। मैं व्लॉग बनाना पिया, मैंने तो मेरा दिल आया ना तो काम मुका सारा, पर लुआबी मट्ठे पे ने। अस्सलाम वालेकुम, की हाल है? ठीक ठाक हो? कैमरा साफ है चोई साहब? बिल्कुल साफ है। चलो जी तुहानू दस रहा हूँ व्लॉग ते स्टार्ट थे मेरे लो काम रेडी है। मसलन मैं रेत स्टार्ट करी हूँ आज बाद हाली चलीए साडा काम है ना रेडी है। हूँ ए आप ही ढिले पट्ठे पे ने उन्हें जो अपना काम स्टार्ट किया है साडे लो काम पूरा है भाई। असी रेत स्टार्ट करिए हूँ मैं आखा भाई मैं हर एक व्लॉग ही इन्हों का बनावा तो यार मज़ा नहीं आता पिया। मैं व्लॉग बनाना पिया, मैंने तो मेरा दिल आया ना तो काम मुका सारा, पर लुआबी मट्ठे पे ने। मैं तो कर सरिया दूजा इन्हों की रेस स्टार्ट करिए। बाकी अज दी तुहानू वीडियो वहावा ते बड़ी वधिया शादी ते गए, शादी ते प्रोग्राम होया साडे पिंड दा बंदा गया, तुहानू दस्सिया कि ओह बाद झाड़ां दे। फिर मैं आख्या इस व्लॉग दी वहावा दे ये फिलहाल चले आं बाहर हल ते उन्हां दा फिर मैं तुहानू गल कर सरा। मेरे अल कोई लेट नहीं, जदों ना आख्या उदों इंशाअल्लाह उन्होंने मटीरियल लिया के दे सरां फिर तुहानू दस सरां दे नाल नाल जिस टाइम फिर जरूरत पई ते फिर उन्हां दा करां दे। हुण इक्को यार कंटेंट रखना चंगी गल नहीं हुंदी। हुण एक दो बंदे ने मैनू आखे वैस ओहदा नाम है वैस, उन्हें मैनू आख्या ग्राउंड दी वालीबाल दी वीडियो बना वालीबाल दी। मैं बनांदा मेरा दिल आ बनावा फिर मैं आख्या कंटेंट इधर शुरू की है। एक बार बाबे रा नमका लिए ओहदे बाद शुरू करिए। बाकी इंशाल्लाह कोई नहीं मसला लाला जी पूरे संदा जिन्हें वालीबाल दे ग्राउंड देना एक बार सारे दी बना सकनी ठीक है। सारे दी एक वीडियो दी ओहदे पूरे जेडे 4-5 ग्राउंड ने ना वालीबाल दे सारे वहा सकना इंशाल्लाह एक टाइम कढना ते ठीक है। चलने इधर हूँ असी फिरन टुरन आए अज वाक शाक करी दिए सुबह अलहमदुलिल्लाह फजर टाइम उठ के ना चंगा तकरीबन 2 किलोमीटर थोड़ा भरा भाईदा वाक शाक करदा है। वो एक समझ आई? हाँ समझ आन दे। बाकी ठीक है अगला ब्लॉग वहां से ने अगला ब्लॉग वो बड़ा जबरदस्त है। तुम्हें मेरा दिल है तुसी ना ओ देखो मैं क्या मानी पे आमदा है वो अगला ब्लॉग है ना ता वहाना है ये नहीं आंदी नहीं वहाना एला एक मिनट वहावा तुहानू वहावा इंज नहीं वहाना उस ब्लॉग ते तुहानू काम करना पैना है। समझ रल गई ना की काम करना पैना? सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, आगे दोस्तों को शेयर करो। तो आज की मजेदार वीडियो स्टार्ट करना पहला तो लाइक सब्सक्राइब करना पैना तो वीडियो वहानी है क्योंकि वो वीडियो थोड़ा जिहा शुगल मेला लग्या है। शुगल मेला बड़ा वधिया लग्या, मज़ा आया, असीं इंजॉय उदों कीता। बाकी हुण तुहानू पता नहीं, मैनूं उम्मीद है कि तुहानू मज़ा आवेगा। चलो जी इस व्लॉग नूं इत्थे खत्म करने आ तो तुसीं रात वाला व्लॉग वेखो। बाय बाय। हाँ जी अस्सलाम वालेकुम जनाब, मेरे बड़े प्यारे मोअज़्ज़ज़ और उस्मान अली साहब, आज मैं जनाब उन्हें को तशरीफ ले आया और जो भरावां दी फरमाइश हुई इंशाल्लाह जैन साहब दी और भी जितने भाई हैं भाई साहब सब दी फरमाइश इंशाल्लाह पूरी कर सा इंशाल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह सब खैर नीयत जैन साहब बहुत मेहरबानी शुक्रिया जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। हाँ जी है मेरे वीर भरा खले हाँ साहब की है ना अच्छा हाँ सर मैं क्या हाँ साहब चलो जी इंशाल्लाह जरूर ठीक है ओके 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 हाँ जी जनाब साडा दिल को नहीं व्लॉग स्टार्ट करने से अगो साढ़े पिंड के जगह साहब आए ने उन्हें आख्या व्लॉग स्टार्ट कर साडी वीडियो बनाओ। असीं इधर हूँ आए हैं लगदियां दी शादी ते चलो जी उत्थे वो भी आए ने ते उन्हां दी वजह तो व्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं पिछे और ते उन्हां दी वजह व्लॉग स्टार्ट कीता ते इंशाल्लाह जेड़ा शुगल मेला होया तुहानू छोटा मोटा वहां क्या की खोदा गड्डी करा चलो जी पता नहीं तुहानू आवाज आउंदी भी कि नहीं, जे आउंदी जे भी तो सब्सक्राइब करो।
ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਪਿਆ ਚਲੋ ਜੀ ਸ਼ੁਗਲ ਮੇਲਾ ਜਿੱਕਣ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਹਾਣੇ ਲਾਜ਼ਮੀ ਠੀਕ ਹੈ ਆਹੋ ਕੀ ਕਰੇ ਚੱਲ ਆਪੋ ਹੀ ਤਮਾਲ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਮਾਲ ਪਾਣੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਜਾਨੀ ਤਮਾਲ ਪਾਣੀ ਜੇ ਤਮਾਲ ਪਾ ਮੰਦੇ ਉਂਝ ਮੈਂ ਪਿਆ ਨਾ ਉਹ ਤੇ ਹਾਂ ਯਾਰ ਟੀਮ ਟੀਮ ਕੀ ਟੀਮ ਦੀ ਉੱਤੇ ਉਹ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਦੇ ਉਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਚਲੋ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਅਦ ਅੱਛਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਸ਼ਾਦ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਕਹਦਾ ਅਬੂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਲਾਮ ਜਾਣ ਕੇ ਲੈਣ ਆ ਕੰਮ ਤੇ ਫਿਰ ਕਾਫੀ अस्सलाम वालेकुम मामी जी क्या हाल है ठीक हो देख के ठीक है पता नहीं बात भी हमसे मेरे पास बैठ गया A few moments later. बहुत शुक्रिया इतबार का उस्मान अली पटियाला ਹੁਣ ਅੱਗੋਂ ਹੋਵੇ ਜੇ ਇੱਥੇ ਮੇਰੀ ਮੁੰਡਲੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲੇ ਢੋਲ ਜਾਣਾ थोड़ी देर में आने नहीं होना ਨਾਲ ਜਾਂਦੇ ਹੁਣ ਝਾਕਾ ਪਿਆ ਆਪਣਾ ਪਿੰਡ ਆਪਣਾ ਚੁੱਪ ਕਰ जी सरदार की मेहरबानी
जी जनाब फिर वेख्या जे मज़ा तो आया होना है हाँ हूँ मैं पता नहीं किधरों तो कैमरा साफ पे आंदा क्योंकि सामने सूरज मैं 3-4 एंगल करके वेखे ने साफ है पता नहीं हूँ चलो जिक्र ये गुजारा करो यकीन कर जो बड़े शुगर लगे शुगर है कोई कैमरे च कैप्चर होया कुछ नहीं होया बाकी इंजॉय असी फुल किया है छोटा जिहा शुगर चलो तुहानू हासिल है उम्मीद करना कि वधिया लगा होवेगा तो बाकी ठीक है आज दी वीडियो आते खत्म करने उम्मीद करना कि मेरे ए ना आखियो पिछली तुहानू दस्सिया भी है पुरानी वीडियो है तकरीबन हफ्ता हो गया तो ठीक है आज दी वीडियो आते खत्म करना उम्मीद करना कि मेरी आज दी वीडियो तुहानू अच्छी लगी जो मेरे आज दी वीडियो तुहानू अच्छी लगे तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना बाकी इंशाल्लाह मिलते हैं लोगों के साथ ओके बाय अस्सलाम वालेकुम बाय बाय